अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं लुड्डन मंडी ते लुड्डन मंडी दोस्तों साढ़े लाहौर तो आए ने सबसक्राइबर माशाल्लाह परवेज भाई ने ते दूसरे सईद भाई ने। अच्छा, लाहौर तो आए ने, इन्होंने बकरे खरीदे ने। भाई और को की ना है सर थोड़ा? अजहर शाह को इन्होंने बकरे खरीदे ने। ते सारे किन्ने बकरे खरीदे जे? 10 बकरे ले। किन्ना किन्ना वजन होएगा इन्हों का? 45 किलो जिंदा या गोश्त? जिंदा। तो माशाल्लाह बड़े अच्छे जानवर ने। असी तुहानू बकरे विखा देने जेडे इन्होंने 10 बकरे लेने। तो सर साढ़े दोस्तों की पैगाम देना चाहोगे मंडी के हवाले नाल? लुड्डन मंडी सस्ती या लाहौर वाली या मदरसा मंडी? कोई मैसेज दो साढ़े दोस्तों? जी है जी लुड्डन मंडी जानवर घाट है मदरसे। अच्छा, तो रेट के वाले रेट तुसा नहीं दसना उन्होंने? रेट दसो की सही है या ज़्यादा है? सानू तो मुनासिब लगे, मुनासिब रेट लगे। ठीक है दोस्तों, तुसी वीडियो आखिर तक देखनी है। जिन्होंने दोस्तों ने हाले तक साढ़े चैनल सबसक्राइब नहीं किया, साढ़े चैनल सबसक्राइब करो, नाल घंटे भी दबाओ ताकि हर नवी आने वाली वीडियो तुहाडे तक पहुँचती रहे। पुट्ठे के हिसाब लैने, पुट्ठे के हिसाब लैने। लो दोस्तों तुम देख सकते हो, ए परवेज भाई ने ले ने बकरे। तुहानू विखा दईए इन्हों रंग जोड़े तुम देख सकते हो। 10 बकरे इन्होंने भाई होर ने, परवेज भाई होर ने लुड्डन मंडी आज आके तुहानू बकरे विखा रहे हैं माशाल्लाह। तो वजनी बकरे ने, खाली इन्होंने होर बकरे भी लैने ने। फिलहाल इन्हें 10 बकरे लैने, कह रहे हैं कि 300 बकरा असी लैना है। तो माशाल्लाह तुसी जानवर देख सकते हो, लुड्डन मंडी के जानवर जो बेहतरीन होंगे ने। तो वजन वाले बकरे ने 300 बकरा लैना है अपने थ्रू लैना है। ठीक हो? हाँ जी, शाह साहब के थ्रू लैना है। बड़े अच्छे अपना माशाल्लाह एक्सपीरियंस है इन्होंने। अच्छा जी, मैं नहीं एक नहीं सारिया मंडियां जिन्नियां पंजाब दी मंडियां सब का एक्सपीरियंस है। ठीक है, देसी का सब एक्सपीरियंस है। ठीक हो गया। यानी थोड़े कहने मकसद असी 300 बकरा इन्हों को लैना है, यही लैके देंगे। ठीक हो गया। लो जी तुहानू बकरे भी खा रहे हैं जनाब। रंग शंग तुम वेखो माशाल्लाह सोहने बकरे। उस तो इलावा वजन करने वाले बकरे। हाली तो कुर्बानी जो 4-5 महीने पै ने। खीरे ने, खीरे सारे खीरे ने। लो जी सारे ही खीरे ने, वेख सकते हो। तो बाकी जिन्होंने दोस्तों ने बकरे खरीदने हैं तुम मंडी के भी आके रबता कर सकते हो अजहर भाई नाल। हाँ जी, फोन नंबर भी इन्होंने अगे वीडियो बनाते होने। लो जी वेख सकते नंबर से याद आ। अजहर भाई अगर किसी होर ने बकरे लैने हो तो किवें तुहाडे नाल रबता कर सकता है? नंबर दसो। हाँ जी, 7383 ठीक हो गया। है दोस्तों अजहर भाई का नंबर है। अगर किसी होर ने रबता करना है तो रबता भी कर सकते हो, व्हाट्सअप नंबर।